सो दोस्तों कैसे आप लोग देखो फिर से मेरे पास जो ब्लूटूथ स्पीकर रिपेयर होने के लिए जिसका कंपनी का है पन्नू म्यूजिक। तो इसका जो प्रॉब्लम है, इसका जो ऑन करने में इसका साउंड जो स्लो आता है, तो सबसे पहले मैं इसको आपको ऑन करके दिखा देता हूँ इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। तो चलो मैं इसको ऑन किया, ऑन करने के बाद देखो इसके अंदर कितना स्लो धीमे से साउंड आ रहा है। तो इसको आप लोग क्या ये प्रॉब्लम जो होता है साउंड ऐसी का प्रॉब्लम होता है। चलो मैं अब इसका जो साउंड ऐसी है वो तो बाजार में नहीं मिलता है, लेकिन आपको उसका जगह आपको एक ये वाला जो मॉड्यूल आता है, इसका मॉडल नंबर देख लो PM8.03 नाम का आता है मॉड्यूल। इसका प्राइस ज़्यादा नहीं होता, तो आप लोग क्या करना पड़ेगा, इसको इसके अंदर फिट करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं क्या करना, इसको ओपन कर लेता हूँ। तो ओपन करने के लिए आप लोग क्या करना पड़ेगा, एक एक्स्ट्रा वाला इसको ले लेना है। अब इसको ओपन करना है। जिसका पहले ढक्कन इसको मैंने साइड कर लिया। साइड करने के बाद अब इसके अंदर जो बैटरी लगा हुआ देखो 1200 mAh का बैटरी लगा हुआ। अब यहाँ पर भी 2 स्क्रू है, तो अब इन दोनों को आपको ओपन करना पड़ेगा। देखो एक वायर जो निकला हुआ LED का वायर है, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो बोर्ड को सपोर्ट करने के लिए लगा हुआ है, इसको मैंने खोल लिया। खोलने के बाद इसको भी साइड कर लिया। अब मैं इसका बोर्ड को निकालूंगा। बोर्ड निकाल सब लोग एक चीज़ कहना चाहते हैं, आप लोग ध्यान से देख लेना है कौन सा कनेक्टर कहाँ पर लगा हुआ। अगर आप गलती से दूसरा कनेक्टर दूसरी जगह पे लगा हो तो आपका साउंड ऐसे फिर से ख़राब हो जाएगा। तो ये वाला जो है मेरा देखो यहाँ से निकल गया। आप इस IC को नंबर आप लोग देख लो। आप गूगल से इस IC का डाटा सेट निकाल लेना है। निकालने के बाद मैं इस IC को यहाँ से बोर्ड से निकाल लूँगा। उसके बाद जंपरिंग करूँगा। मेरा जो IC है मैं इसको निकाल लूँगा। मैंने अपना IC को निकाल लिया। निकालने के बाद वो ठंडा होने के लिए कुछ देर छोड़ देंगे।